जिस पंजाब को अन्न का भंडार कहा जाता है, आज वो अन्न का भंडार डूब गया है। जो पंजाब पूरे देश का पेट भरता है, आज उसी पंजाब के लोग दाने दाने के मोहताज हैं। जो हाथ कभी दूसरों की मदद के लिए उठता था, आज उस हाथ को हमारी मदद की जरूरत है। पंजाब में भीषण बाढ़ और बारिश के कारण आज पूरा पंजाब डूब गया है। किसान की फसलें, घर, जानवर कुछ भी नहीं बचा है। सबके सब पानी के तेज धार में बह गए हैं। लोग दाने दाने के मोहताज हैं। आज इस संकट की घड़ी में हमें एकजुट होना होगा और हमसे जितना बन सके उतना पंजाब को मदद करना होगा।